आज मैं आपको सुनाऊंगा अंतरिक्ष की आवाज। पहली बात तो यह है, अंतरिक्ष में कोई आवाज ही नहीं होती क्योंकि स्पेस में वैक्यूम होता है और वैक्यूम में साउंड वेव्स ट्रेवल नहीं कर सकते। लेकिन साइंटिस्ट फिर भी थोड़ा बहुत जुगाड़ लगा के स्पेस प्लैनेट्स की आवाज सुनने लायक बना सकते हैं। तो आइए सुनते हैं।